हेलो मिस्टर अशोक। अशोक जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाया हूँ। तो चलिए अशोक जी, देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करता हूँ मैं। कि इन आंखों में जो तस्वीर है वो तेरी है। कि इन आंखों में जो तस्वीर है वो तेरी है। दिल की हर धड़कन बस तेरी है। कि दिल की हर धड़कन बस तेरी है। नहीं चाहिए सारे जहां की खुशियां मुझे। नहीं चाहिए सारे जहां की खुशियां मुझे। खुदा करे तुझे मिल जाए। कि खुदा करे तुझे मिल जाए वह सारी खुशियां जो मेरी है। वो सारी खुशियां जो मेरी है। लव यू माय डियर, लव यू।